तो मैं भोपाल शिफ्ट हुआ काम की वजह से। तो मुझे यहाँ जो ठंड है मुझे सूट नहीं होता था। इसके वजह से मुझे ठंड के टाइम में बहुत ये होता है, खांसी, कंटिन्यूस खांसी भी होता था और कफ भी होता था। और कफ इतना होता था कि मेरी कफ के वजह से जो खांसी होता है उससे मेरी सांस फूलती थी। उसके वजह से मैं सांस नहीं ले पाता था। और समटाइम्स ब्लडिंग भी ब्लड होता था। चेस्ट और स्टमक भी पेन होता था उसके वजह से, क्योंकि कंटिन्यूस खांसता था मैं। लेकिन मैंने 2-3 मंथ दो तीन पहले मंथ योगा सेशन योगा। ज्वाइन किया है। उसके बाद मुझे इम्प्रूवमेंट हुआ है। लास्ट एवरी मीन्स लास्ट 2-3 ईयर से मैं 5-6 बार तो कम से कम डॉक्टर्स को कंसल्ट करता था। और उसमें हेवी होता था मुझे ये। लेकिन इस टाइम मुझे एक ही बार कंसल्ट करना पड़ रहा है डॉक्टर को। और वो जो मुझे हेवी कफ कफ होता था और ब्लड आता था कफ में, वो स्टेज तक मैं नहीं गया हूँ। इसकी वजह से मुझे लगता है कि मेरे इसमें हेल्थ में इम्प्रूवमेंट है। हाँ। कान का। और कान में कंटिन्यूअस एक इरिटेशन होता था, खुजली होती थी। मैं मीन्स ईएनटी से कंसल्ट भी किया बहुत बार। तो वो बोलते थे कुछ नहीं है, क्योंकि कान साफ होता था, उसमें कुछ नहीं होता था। और वो भोपाल में भी दिखाया था और मेरे नेटिव प्लेस में भी दिखाया था। तो लेकिन जब से मैं क्लास ज्वाइन किया हूँ, मसाज एक्सरसाइज किया हूँ, उसकी वजह से कान का मेरा जो इरिटेशन है पूरा 80 to 90% ड्रॉप हुआ है। कभी एक एक दो दिन खुजली आता है, कभी मंथ में, लेकिन वो इरिटेशन पूरा खत्म हुआ है मैक्सिमम।